आज मैं गुड़ की चाय की रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी जो अक्सर बचपन में जब सर्दियां शुरू होती थी तो मम्मी जरूर पिलाती थी। ये वाली चाय ठंड में काफी फायदेमंद होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहली ट्रिक है, इसमें जो गुड़ आप यूज करते हैं वो ऑर्गेनिक बिना मसाले वाला होना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो नॉर्मल गुड़ से ये वाली चाय बना सकते हैं, लेकिन छोटी छोटी ट्रिक्स का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। एक पैन में डाल लेंगे गुड़। तो आप गुड़ यहाँ पर अंदाजे से यूज करें जितना आप मीठा यहाँ पर ऐड करना चाहें। उसमें 2 कुटी इलायची, लौंग, दालचीनी, चाहे तो तुलसी के पत्ते भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ी चाय पत्ती डालेंगे, पानी डाल लेंगे और इसे उबाल लेंगे। उबालने के बाद फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे 5 मिनट पहले उबला हुआ दूध जो ज्यादा गर्म ना हो। इसे मिक्स करें और फटाफट से सर्व करें गर्मा गर्म।